हेलो फ्रेंड, मेरी इशू आज दोस्त बतलाएंगे चार्जिंग पिन जेक उखाड़ने के बारे में। तब तक दोस्त चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को शेयर कर ले दोस्त। जब तक हम उखाड़ रहे हैं दोस्त, देखिए दोस्त, सबसे पहले हम इसको उखाड़ दे रहे हैं। इसके बाद इसको साफ़ करेंगे हम। साफ़ करने के बाद न्यू पिन लेंगे हम। उसके बाद इसको बैठाएंगे दोस्त। तब तक दोस्त थोड़ा सोल्डिंग से रिसोल्ड पिन इसको देखिए अच्छे से पकड़ लिए। देखिए दोस्त, ये पिन पर थोड़ा थोड़ा सोल्डिंग लगाकर हम। तब तक दोस्त चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को शेयर कर ले दोस्त। देखिए दोस्त, जब तक हम लगा रहे हैं दोस्त, तब तक चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को शेयर कर ले दोस्त। देखिए दोस्त, ये लग चुका है।